हिंदी सुलभ भारती 7वीं कक्षा दूसरी इकाई। सुनो, पढ़ो और गाओ। बसंत गीत। पाठ्य पुस्तक पान क्रमांक 39। बसंत गीत। इस कविता के कवि है चंद्र प्रकाश चंद्र। इनका जन्म 3 अक्टूबर 1957 में उत्तर प्रदेश में बुलंदशहर में हुआ है। इनकी कौन कौन सी रचनाएं प्रसिद्ध है देखो। ख्याल ऊपर और ऊपर, यह लघुकथा है। टेलीफिल्म, गीत, बाल गीत। चंद्र प्रकाश चंद्र जी कवि, लेखक, निर्देशक, अभिनेता, बहुप्रतिभा के धनी हैं। अपने विविध पत्र पत्रिकाओं में इन्होंने लेखन किया है। कविवर चंद्र प्रकाश चंद्र बसंत ऋतु के आगमन पर प्रकृति में होने वाले परिवर्तनों का वर्णन कर रहे हैं। इस ऋतु में जिधर भी दृष्टि जाती है, चारों ओर सौंदर्य, सुगंध और उल्लास का वातावरण रहता है। बसंत गीत। इस कविता का सरल अर्थ देखो। सजी आयो रे, ऋतु बसंत सजी आयो। अजी गाओ रे, ऋतु बसंत सजी आओ। तो यहाँ कवि क्या कहते हैं देखो। बसंत ऋतु सज धज कर आ गई है, सब बसंत के गीत गाओ। तो कवि यहाँ बसंत ऋतु का वर्णन किस तरह करते हैं देखो। बसंत ऋतु सज धज कर आया है, इसलिए सब बसंत ऋतु के गीत गाओ। सजी यानी सजकर। आगे देखो। कली कली करत कलोल कुसुम मन, मंद मंद मुस्कायो। गुन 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 गूंजे मधुप, गन मधु मकरंद चुरायो। यहाँ कलोल यानी क्रीड़ा, मुस्कायो यानी मुस्कुराया, मधुप यानी भौरा, मकरंद यानी फूलों का रस, मंद मंद यानी धीरे धीरे, कली यानी बिना खिला फूल। तो कवि यहाँ क्या कहते हैं देखो। कलियाँ यानी कि जो फूल अभी खिला रही है, क्रीड़ा कर रही है। फूल ऐसे लग रहे हैं मानो मंद मंद मुस्कुरा रहे हो। भौरे गुन गुन गुंजार कर रहे हैं और इधर से उधर उड़कर फूलों का रस पी रही है। बसंत ऋतु के आते ही सब खुशी से झूम उठते हैं। कलियाँ, फूल, भौरे सभी खुशी से झूम रहे हैं। कलियाँ क्रीड़ा कर रही है तो फूल मुस्कुरा रहे हैं और भौरे गुनगुन कर इधर से उधर फूलों का रस पी रहे हैं। आगे देखो। सजी आयो रे, ऋतु बसंत सजी आयो। अजी गाओ रे, ऋतु बसंत सजी आयो। तो यहाँ कवि बसंत ऋतु सज धज कर आ गई है, इसलिए सबको कवि बसंत के गीत गाने के लिए कह रहे हैं। बन बन बाग बाग बगियन में, सुहनी सुगंध उड़ायो। ठुमकी ठुमकी मयूरा नाचत, गीत कोयलिया गाओ। तो यहाँ बगियन यानी उपवन, मयूरा यानी मोर, ठुमकी ठुमकी यानी खुशी से, कोयलिया यानी कोयल, सुहनी यानी सुहावनी। कवि यहाँ क्या कहना चाह रहे हैं देखो। वनों में, बाग बगीचों में मनमोहक सुगंध उड़ रही है। मोर ठुमक ठुमक कर नाच रहे हैं और कोयल मधुर गीत गा रही है। तो बसंत ऋतु के आगमन से यहाँ मोर और कोयल
खुशी से झूम उठ रहे हैं। मोर भी ठुमक ठुमक कर नाच रहा है और कोयल भी मधुर गीत गा रही है। वनों में और बाग बगीचों में मनमोहक सुगंध उड़ रही है। सजी आयो रे ऋतु बसंत सजी आयो, अजी गाओ रे ऋतु बसंत सजी आयो। इसीलिए कवि सबसे कह रहे हैं कि बसंत ऋतु सज धज कर आ गई है, सब बसंत के गीत गाओ। आगे देखो, पीली पीली सरसों फूली, अरु बौर अमवा पे छायो, हरी हरी मटर बिछोने ऊपर अमित रंग बरसायो। अमवा यानी आम, छायो यानी आ गए, बौर यानी आम के फूल, और अमित यानी असीमित, जिसकी कोई मर्यादा नहीं है। कवि कह रहे हैं कि खेतों में हर तरफ सरसों के पीले पीले फूल दिखाई पड़ रहे हैं, आमों पर बौर आ गए हैं, मटर की फलियां इतनी अधिक है कि ऐसा लगता है मानो किसी ने हरा बिछोना बिछा दिया हो और उस पर बहुत से रंग बरसा दिए हो। तो कवि यहाँ बसंत के आने से प्रकृति में कौन कौन से बदलाव हमें दिखाई पड़ते हैं, यह यहाँ कहना चाहते हैं। खेत में सरसों के पीले पीले फूल हमें दिखाई देते हैं। आम का पेड़ भी बौरों से भर गया है। मटर की फलियाँ इतनी अधिक है कि ऐसा लगता है कि मानो किसी ने हरा बिछोना बिछा दिया हो और उस पर बहुत से रंग बरसा दिए हो। बसंत ऋतु में जिधर भी हमारी दृष्टि जाती है, चारों ओर हमें सौंदर्य, सुगंध और उल्लास का अनुभव होता है। बसंत ऋतु के आगमन से प्रकृति में अलग अलग परिवर्तन हमें दिखाई देते हैं और इसी का सुंदर वर्णन कवि चंद्रप्रकाश चंद्र ने बसंत गीत इस कविता में किया है। इसलिए कवि कह रहे हैं, सजी आयो रे ऋतु बसंत सजी आयो, अजी गाओ रे ऋतु बसंत सजी आयो। बसंत ऋतु सज धज कर आ गई है, इसलिए कवि सबको बसंत के गीत गाने के लिए कह रहे हैं।